बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आसमा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आसमा का किचन। आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं लाहौरी कतलमा। तो आइए देखते हैं लाहौरी कतलमा बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है और ये कैसे बनाया जाता है। 1 कप मैंने मैदा लिया है, हाफ कप मैंने बेसन लिया, स्पून मैंने सूखा धनिया लिया है और हाफ कप से जितनी मेरे पास जो है माश है छिलके के बगैर, जिसको मैंने 1 से 1.5 घंटा पहले जो है वो गर्म पानी में भिगो लिया था। पानी अब इसका मैंने ड्रेन आउट कर दिया है। और 1 टेबल स्पून मेरे पास जो है वो अनारदाना है। स्पाइसेस में 1 टीस्पून नमक है, 1 टेबल स्पून जो है वो सुरख मिर्च है और हाफ टी स्पून मेरे पास फूड डालेंगे बोल में। हाफ टी स्पून इसमें नमक शामिल करेंगे, जिसे आम नॉर्मल आटे की तरह गूंद लेंगे। आटे की डो हमारी तैयार है। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट देंगे, फिर हम इसे टॉपिंग तैयार कर लेंगे। बैटर बनाने के लिए 1 कप बेसन डालेंगे, मसाले हाफ टी स्पून में इसमें ज़ीरा और सूखा धनिया भी डाल रही हैं पिसा हुआ। तो तैयार कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। जितने साइज के आपने कतलमे बनाने हैं उस हिसाब से हम पेड़े बना लेंगे। रोटी की तरह इसे बेल लेंगे। सबसे पहले बेसन लगाएंगे ऊपर, ये करनी ये सच्ची दाल है जिसको मैं ऊपर फैला रही हूँ। अनारदाना, लीजिए जी मज़ेदार सा हमारा लाहौरी कतलमा तैयार है। उम्मीद है आपको हमारे आज की रेसिपी और वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ को तमाम नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सकें। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त। अपनी दुआ में याद रखिएगा। दोबारा फिर हाजिर होंगी, तब तक के लिए अल्लाह।